आज हम आपको एक ऐसे टोटके, एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताने वाले हैं। अगर आपको पुरानी से पुरानी खांसी रहती है, गले में खरांश रहती है, गैस, तेज़ाब, एसिडिटी या अफारा की समस्या रहती है तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके लिए आपको एक कच्चा अमरूद लेना होगा, ठीक है, और थोड़ा सा आपको काला नमक लेना होगा। नमक आपको पता होगा दीपन और पाचन होता है, ठीक है। तो अभी करना क्या है, जो अमरूद है, कच्चा अमरूद, इसको हमें भूनना होगा। देखिए आग बिल्कुल अंगारे बिल्कुल तैयार है। अमरूद को अच्छे से भून लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं करना क्या है। तो सबसे पहले अमरूद को आग के बीच में रख देते हैं। इस प्रकार से आप इसको अपने गैस पर भी भून सकते हो, अगर चूल्हे पर भूनते हो इस प्रकार से भोबर बनाकर, हमारे यहाँ पर राख को, गरम राख को भोबर बोलते हैं, जैसे शकरकंदी भूनते हो वैसे ही उसी प्रकार से अमरूद को भूनना है। तो देखिए थोड़ी सी इसके ऊपर डाल देते ताकि अमरूद जो है चारों तरफ से अच्छा सा भून जाए। और ये ज़्यादा टाइम नहीं लगता भूनने में, 2 या 3 मिनट के अंदर भूनकर अच्छे से तैयार हो जाता है। अगर ज़्यादा देर तक इसको आग के अंदर रख देंगे तो इसमें से पानी निकल जाएगा और अमरूद पूरा जल जाएगा। बहुत ही नरम होता है अमरूद, तो इसको 2-3 मिनट के अंदर ही ये अच्छे तरीके से भुनकर तैयार हो जाएगा। तो इसको रख दिया है अभी अमरूद को चूल्हे के अंदर, और थोड़ी देर में ये भुनकर तैयार हो जाएगा। और बहुत ही अच्छा काम करता है पुरानी खांसी में, गैस, तेज़ाब, एसिडिटी बनती हो उसके अंदर, गले में खरांश हो वो भी बहुत ही जल्दी से ठीक हो जाता है। और बिल्कुल कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, घर पर इसको आसानी से तैयार कर सकते हो। जब तक हमारा अमरूद भूनता है तो हम करते क्या है, जो नमक है, काला नमक, उसको बारीक पीस लेते हैं। काला नमक तो आपको पता होगा कैसे बनता है। काला नमक जो सांभर नमक होता है, समुद्री नमक होता है, उसको लावे की तरह तपा करके बनाया जाता है और इसके अंदर काफ़ी सामग्रियाँ डाली जाती है, जैसे हड का छिलका हो गया, कीकर की छाल हो गई, ऐसी ऐसी काफ़ी चीज़ें इसके अंदर डाली जाती है, तब जाकर ये काला नमक बनता है। और हमारे पाचन क्रिया के लिए बहुत ही बेस्ट माना गया है काला नमक। नमक पिस गया है, अभी देख लेते हैं अमरूद शायद भुन ही गया होगा, तो देख लेते हैं एक बार, क्योंकि ज़्यादा देर तक रखा रहेगा तो इसमें से पानी निकलना शुरू हो जाएगा और अमरूद हमारा पकड़ में भी नहीं आएगा, इतना नरम हो जाएगा। ये भी देखिए लगभग भुन चुका है अमरूद। अभी चिमटे की सहायता से अमरूद को बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि अमरूद अभी गर्म है। ये देखिए इसके ऊपर थोड़ी सी राख भी लग गई है, इसको कपड़े की सहायता से अच्छे से साफ़ कर लेते हैं पहले तो। और फिर करते क्या है, चाकू की सहायता से इस अमरूद को बीच से काट लेते हैं, 4-5 पीस की फाड़ कर लेंगे। फिर इसमें जो काला नमक है वो मिलाएंगे। पहले इसकी 4-5 फाड़ अच्छे से कर लेते हैं। अभी अमरूद गर्म है और गरम गरम अमरूद का ही सेवन करना है, वो भी आपको बताएंगे कैसे सेवन करना है। बहुत ही बढ़िया टोटका है, आप इसको अपने घर पर कर सकते हो, कोई खर्चा नहीं लगने वाला है। अभी अमरूद का सीज़न भी चला हुआ है, अभी इसको इस्तेमाल में ले सकते हो। और सर्दियाँ भी आ गई है, सर्दी खांसी जुकाम भी नॉर्मली चली हुई है। अभी थोड़ा थोड़ा स्वाद अनुसार इसके ऊपर काला नमक बुरक देते हैं, इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। अभी देखिए अमरूद भून दिया है और काट भी लिया है, नमक भी बुरक दिया है। अभी इसको सीधा आप सेवन कर सकते हो। इसका सेवन छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक लेकर बुजुर्ग भी कर सकते हैं। किसी प्रकार का कोई भी साइड इफ़ेक्ट इसके अंदर नहीं है और बिल्कुल सस्ता है। इससे सेवन से आपके पुरानी से पुरानी खांसी, चाहे सूखी खांसी हो या फिर गीली खांसी हो, गले में खराश हो गई हो या फिर आपको तेज़ाब ज़्यादा बनता हो, गैस ज़्यादा बनता हो, हमेशा एसिडिटी अफारा बना रहता हो, पाचन क्रिया आपकी कमज़ोर रहती हो, तो भी आप इस अमरूद को भूनकर खा सकते हो। बहुत ही अच्छा और फ़ायदेमंद रिजल्ट आपको इसमें मिलेगा। तो दोस्तों देर किस बात की, इस फार्मूले को अपनाएं और इन बीमारियों को आसानी से ठीक कीजिए। धन्यवाद।